So what is up, guys? It's been a long time we haven't made something, and let's make an amazing project. It's not amazing. Let's make an XY plotter this time, and let me show you what I've made. The quality of drawing the national emblem is very quite precise, and it's really amazing. It's working very fine, as I have some issues related to the thread and all, but I've changed it. Okay, so no problem. I will show you, see the conclusion. Okay, so let's back to the video. So if you have seen my last videos, you'll found ki yahan pe white color ki table actually. मैं कुछ मटेरियल लेके आया और वो मैंने इस पर चिपका दिया, एंड इट्स लुकिंग रियली नाइस. हैव अ लुक. ऑल्दो इट्स हैव सम इश्यूज लाइक दिस. ओके, सो लेट्स गेट स्टार्टेड टू द प्रोजेक्ट. सो व्हाट यू नीड इज अ रेस्पबेरी पाई. नो, आई वाज जस्ट किडिंग, यू डोंट नीड दैट. व्हाट यू नीड इज एन आर्डुइनो यूनो. Okay. And a motor driver to handle stepper motors for the operation of drawing. Okay, so we need both of them, an Arduino and a motor driver and some motors. So I've already made that. I cannot open this. Okay, so many use ki hai this one, this type of motor. It's a bipolar motor with 12 volts. So actually मेरे पास 12 volt की पहले से पड़ी थी, and I bought this one motor, and मैंने सोचा कि अब दो motor हो गए हैं step, तो let's make a project on XY plotter. Okay, yeah, so I have used motor driver and an Arduino. You can see the downside of this. Okay, so what you all need is some stepper motor. Let's connect to this one. Coil 1 wires are joined here, and coil 2 wires are joined here. This one, this red one, is the ground one, and if you see this one, I've joined ground. The middle wire is not necessary to connect to the ground. It's not necessary. Okay, so these are the coil 1 wires and these are the coil 2 wires. Okay, so we have set it up the motor and the motor 2. Okay, so and yeah, it works on 12 volts, this one and this one. So I have connected this one to 12 volts supply, and a stepper motor which is connected to the gondola. Gondola matlab ye wali jo cheez hai, aise kehte gondola. Jaise hi hum stepper motor ye wali aise hoti hai to pen surface se upar ho jata hai, and jaise hi niche hoti hai to pen surface pe लाइक दिस वन, ये जैसी ऐसे होती है तो पेन सरफेस पे टकरा जाता है, तो ड्राइंग चालू हो जाती है. तो पेन लिफ्ट एंड पेन डाउन स्टेपर से होता है. ओके, सर्वो से, मतलब स्टेपर नहीं, सर्वो से. ओके, सो लेट्स गेट टू द सॉफ्टवेयर पार्ट. एंड यस, इफ यू वांट टू यूज अ 5 वोल्ट स्टेपर और एनी टाइप ऑफ स्टेपर विच कंसिस्ट ऑफ 5 और 4 वायर्स, यू कैन यूज इट. ओके, so I've used 12 volt, you can use 5 volt also. After that you have to change the power supply from 12 to 5 volts. Okay, that's not necessary, you can change the motors, but it should be a stepper motor. Okay, so let's get to the software part. Okay, so I've opened the sketch, and its name is Polargraph Server A1. So what the sketch does is takes the coordinate from processing software and converts that location G code to stepper motor's position. Okay, so every time the processing software sends code to the G code server to the Arduino, and Arduino sends to stepper motor, and stepper motor changes its direction accordingly. Okay, and that's all the code does.
change the position of a stepper motors from one place to another. Okay, so already it's done. Okay, so you have to upload the code to the Arduino. I haven't connected yet. I connected the Arduino to the computer and let's upload the code. Okay, so it's uploading. And yes, this code works on Arduino version 1.8.5 or something around this, only this one. Okay, so I've given the codes in the description of the video, you can check from there. And I've also given the circuit diagram, you can see there. Okay, and for processing software, you need processing not 3 version. You have to use processing 2.0, but only 2.0 requires. I have mentioned some libraries, you have to copy and paste them to the folder of processing software, and after that the code will work. So let's back to the libraries and set up them. So let's see how to copy paste libraries. Okay, so let's get to the position folders. When you go to the folder, you found Polograph 27 2017. Okay, so aapko kya karna hai, what you will go to Arduino source, and there are two polar servers sketch, and aapko libraries, ye jitni bhi libraries hain sari aapko copy karke, you have to copy them all and paste to local disk C, program files and Arduino or libraries, and yahan pe aapko sari paste kar deni hai like this. Main pehle se paste kar chuka hu. Okay, so main cancel kar deta hu, don't need them. Okay, so yahan pe paste karke, and what you need is processing software. So processing ke liye like back to usme jaate hain. Okay, and go to Polograph. And here you can see the processing source. यहाँ पर आपको processing libraries मिलेंगी. ये सारी libraries आपको copy करके जाना है आपके mainly documents में होती है. आपके documents में processing नाम का software होगा folder, उसमें जाके libraries, और libraries में आपको यहाँ पे सारा paste कर देना है. actually मैं यहाँ पे पहले से paste कर चुका हूँ. सो आपको यहाँ पे जाके पेस्ट करना है ताकि कोई भी प्रोग्राम में कोई भी एरर ना आए. एंड हाँ, यू हैव टू यूज प्रोसेसिंग 2.0.1, लाइक प्रोसेसिंग का सेकेंड टू पॉइंट वर्जन. और कोई सा भी मैंने ट्राई किया था, फर्स्ट टाइम 3 वाला, तो 3 में कुछ एरर्स आ गए थे, वो वर्क नहीं किया था. बट यू कैन ट्राई प्रोसेसिंग 2 में परफेक्टली वर्क करेगा. ओके, सो लेट्स बैक टू द प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर. सो व्हेन यू ओपन processing software, you will see a GUI like this. I have to open that. And yes, you have to do something more, like go to this and you have to see the controller. You don't need. Okay, to processing source, you have to do controller, and you have to paste, you have to copy this and paste to documents. Documents में you have to go to processing and there. आपको ऊपर ही इसमें यहाँ पे processing controller नाम से ये folder paste कर देना है, ताकि जब आप processing software खोलें तो आपके sketchbook में processing नाम का एक पहले से sketch हो. Okay, so let's open the processing 2.0 version. So मैं आ चुका हूँ processing 2.1. Okay, so this is processing. Let's open this. Okay, so here you can see our project sketchbook में add हो गया. Like when you open sketchbook, यहाँ पे आपको Polograph controller show होगा, आप इसे click करेंगे. Okay, and आपका ये खुल जाएगा. Okay, so अगर आप इसे processing 3 software में try करेंगे तो it will not work, it will give several errors. Let's run this one. Okay, so ये running में थोड़ा सा time लेगा. You can wait for that some time.
So after that you will see a screen like this one. I have opened that, and okay, so this is the graphical user interface of the Polar Graph controller. Okay, so अभी तो काफी दिक्कत आई, आपको उसमें समझाता हूँ कैसे कैसे है सब कुछ. ओके, सो सबसे पहले सेटअप करने के लिए व्हाट यू नीड इज अमेजिंग टेप, जिससे आप नाप सकें कि इस वाली मोटर के और इस वाली मोटर के बीच कितना डिस्टेंस है. दैट विल बी योर मशीन्स विड्थ. ओके, सो मशीन विड्थ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. मशीन हाइट इज येस वाली मोटर से लेके यहाँ नीचे तक का पार्ट. ओके, सो दिस शुड बी वेरी क्लियर एंड प्रिसाइज, तभी आपकी पेंटिंग जो है एकदम बढ़िया बन के आएगी. ओके, सो सॉफ्टवेयर पार्ट मैं स्क्रीन में नहीं दिखा सकता था क्योंकि वो उससे दिखता है नहीं, चाहे आप 720 पिक्सल में देख लें कुछ क्लियर दिखता है नहीं. तो मैं आपको एक एक चीज़ क्लियर बताऊँगा कि उससे क्या क्या होता है. मैंने रात में काफ़ी ट्राई किया था, लाइक मैंने शुरू किया था ये प्रोजेक्ट दिसंबर 2nd या कुछ ऐसे ही तारीख को स्टार्ट किया था, एंड काफ़ी दिन हुआ था, लाइक 2-2 बजे तक 3-4 बजे तक काम कर रहा था एंड कुछ बना नहीं. एंड आई ट्राइड अ लॉट कि कैसे वर्क करें, क्या कैलकुलेशन एंड क्या चीज़ हम इस सॉफ्टवेयर पर करें कि ये काम कर पाए. एंड मुझे कुछ कुछ सबसे पहली बार तो GUI समझ में नहीं आया कि GUI इसका है क्या, क्या क्या बटन्स हैं, किससे क्या होता है एंड कैसे कैसे सब सेट होता है. तो मैंने चाहता आपको कोई प्रॉब्लम है तो मैं सारे बटन्स और सब कुछ एक एकदम क्लियर बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ क्या है. ओके, सो लेट्स गेट टू द सॉफ्टवेयर एंड सी यू. सो सेटिंग अप लाइक दिस वन. ओके, सो अभी हम हैं जो रन होके हमारी स्क्रीन ओपन हुई थी GUI की उस पर. तो सबसे पहले विल गो टू द सेटअप टूल. सेटअप यहाँ ऊपर है. ओके, सो सेटअप में सबसे पहला बटन है सेव. सेव मतलब आप अपना जो भी ये पेज बनाया आपने वो पेज सेव हो जाए, मतलब हमेशा के लिए, लाइक एवरी टाइम यू क्लोज द विंडो ये बिल्कुल उड़ जाता है, लेकिन इसमें उड़ेगा नहीं. सेव एज वो ही सब. अपलोड मशीन स्पेक्स इज व्हाट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप ओके, हाँ, सो अगर आप ड्राइंग स्टार्ट कर रहे हैं तो अपलोड मशीन स्पेक्स इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सबसे पहले अगर आप कोई भी चीज़ इसमें चेंज करते हैं, ये जो सारी डिटेल्स हैं ये सब अपलोड होती है आर्डिनो की ई प्रोम में. ओके, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अपलोड मशीन स्पेक्स एवरी टाइम. डाउनलोड मशीन स्पेक्स इज़ व्हाट, लाइक आपने नया नया कंप्यूटर में खोला है, आपको नहीं पता उसके क्या पहले आपने क्या डाले थे, तो आपके आर्डिनो के ई प्रोम में स्टोर हैं लेकिन इसमें नहीं है. तो जैसे ही आप डाउनलोड स्पेक्स करेंगे तो वो सारे यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे सब पे आ जाएंगे. ओके, सो लेट्स बैक टू द अनदर बटन. रीसेट मशीन टू फैक्ट्री मतलब सारे डिफॉल्ट पे सेट हो जाएंगे. MM पर रिवॉल्यूशन. MM पर रिवॉल्यूशन मतलब आपकी मोटर जो है वो एक बार घूमने में कितना MM कवर कर रही है, मतलब व्हाट इज़ द सर्कमफ्रेंस ऑफ टोटल रिवॉल्यूशन. ओके, एक बार कितना रिवॉल्यूशन में कितना सर्कमफ्रेंस वो लेगी. ठीक है, स्टेप्स पर रिवॉल्यूशन मतलब आपकी मोटर को कितने स्टेप्स चाहिए एक रिवॉल्यूशन लेने में. मेरे में इट्स 2304, यू कैन सी दिस. हाँ, ओके, सो इट्स 2304. स्टेप्स मल्टीप्लायर इज नथिंग इफ़ यू वॉन्ट टू मल्टीप्लाई स्टेप्स, कि एक बार अगर आप एक स्टेप में 5 बार मल्टीप्लाई हो तो मतलब थोड़ा बड़ा बनेगी. ओके, सो ओके, सो लेट्स बैक टू द अनदर मशीन विड्थ. मशीन विड्थ भी वो ही हुआ कि आपकी इस वाली मोटर से लेकर यहाँ वाली मोटर तक की डिस्टेंस, ये हुई मशीन विड्थ. एंड मशीन हाइट इज व्हाट आई टेल यू, यहाँ से लेके यहाँ तक कि टोटल आपका कितना मशीन का विड्थ और हाइट है. मशीन विड्थ हमेशा मोटर के सेंटर, जहाँ पे उसका एक्सिस है उसके सेंटर से लेके सेंटर तक नापी जाएगी, वो होगी मशीन विड्थ. ओके, सो ये आपको सेट कर लेनी है, मशीन विड्थ, मशीन हाइट. पेज विड्थ इज लाइक आप कितना पेज कहाँ से लेके कहाँ तक ले रहे हो, लाइक अगर मैं यहाँ से लेके अगर मैं यहाँ तक लूँ पेज, तो पेज थोड़ा सा मतलब मशीन से कम का साइज़ का लिया जाता है. मशीन से या तो यहाँ से ले लेंगे यहाँ से, या बाहर का नहीं ले सकते क्योंकि धागा ये बाहर तो जाएगा नहीं, ये पूरा गोंडोला टाइप का
कि बाहर जाके ड्रॉ करे, तो थोड़ा सा अंदर को ही रहता ताकि एरर्स ज़्यादा ना आए। ओके सो पेज विड्थ वो हो गई एंड नेक्स्ट इज पेज हाइट। पेज हाइट भी वही हो गई इतनी। ओके सो सेंटर पेज एक फंक्शन है जिससे जो पेज है वो सेंटर में आ जाता है। ओके एंड होम पोजिशन एक्स एंड होम पोजिशन वाई। होम पोजिशन क्या है कि जहाँ से आपका ये चीज़ स्टार्ट होगी, पेन का ड्राइंग होना। ओके सो पेन स्टार्टिंग में मैंने लिया यहाँ पे पोजिशन में। इट्स कितना है 315 और 180। एक्स पे 315 है, मतलब यहाँ से दिखाता हूँ, यहाँ से 315 एक्स पर, मतलब कि यहाँ जो मैंने पॉइंट बना रखा है ये। ओके एंड यहाँ से वाई पे 180। अगर आप यहाँ पे, मतलब आपका होम पॉइंट है, मतलब आपका पेन यहाँ से स्टार्ट होगा तभी पेंटिंग सही बनाएगा, वरना नहीं बनाएगा वो। ठीक है, तो आपका कोई भी ड्राइंग बनाने से पहले होम पॉइंट पे पेन होना ज़रूरी है। ठीक है, वरना अगर आप मान लीजिए यहाँ पे बनाते हैं, आपका पेन यहाँ पे आ जाता है, ठीक है, और यहाँ से आपने स्टार्ट कर देते हैं ड्राइंग करना, ठीक है, तो वो क्या होगा, अजीब सा बनाएगा, या टेढ़ा बन सकता है, या एरर्स हो सकती हैं उसमें, लाइंस मिसमैच होंगी, एक के ऊपर एक लाइन बन जाएगी, उल्टा सीधा बनेगा। ठीक है, तो उसके लिए हम इसे होम पॉइंट पे ही रखते हैं। होम पॉइंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, सेंटर होम पॉइंट वही एक्स पॉइंट पे सेंटर कर लो। ये पूरा होम पॉइंट ये यहाँ पे शो रहा है, ये है होम पॉइंट। होम पॉइंट सबसे ज़रूरी है। ओके सेंड पेन टिप, ये तो कुछ नहीं है, पेन टेस्ट टेन पेस वॉन्ट अपलोड टेस्ट लिफ्ट रेंज एंड अपलोड लिफ्ट रेंज, ये मेरे में शो नहीं हो रहा है, थोड़ा सा नीचे है। ये क्या चीज़ है, लिफ्ट रेंज मतलब आपके सर्वो की लिफ्ट रेंज, मतलब आप कितना एंगल से सर्वो को घुमाएं कि वो लिफ्ट हो, ठीक है, और कितने पे वो नीचे डाउन हो, वो आपको एंगल सेट करना होगा यहाँ से। 180 इज द पेन पोजिशन, पेन अप पोजिशन, मतलब अब 180 पोजिशन पे अगर सर्वो हो गई तो आपका पेन सरफेस से ऊपर उठा हुआ होगा, लाइक दिस वन। अगर ये आपकी ऐसे होगी, ये तो अभी ऐसे बैठा हुआ है, अगर आपकी सर्वो 180 पोजीशन पे होगी तो आपका पेन सरफेस से ऊपर होगा। एंड अगर इफ़ आपकी ये सर्वो ऐसे करके हो गई, ऐसे तो आपका पेन जो है वो सरफेस से टच हो जाएगा। सो सरफेस पे टच होने के लिए मैंने पेन डाउन पोजीशन लिया 90, तो सर्वो 90 पे हो जाएगी एंड देन फिर पेन डाउन हो जाएगा। अपलोड लिफ्ट रेंज मतलब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका कमांड जाएगा आर्डिनो को कि लिफ्ट रेंज इतनी है, उसे अपलोड कर दो। एंड टेस्ट लिफ्ट रेंज, टेस्ट लिफ्ट रेंज में क्या होगा, आपका टेस्ट होगा कि सर्वो ऊपर नीचे हो रही है कि नहीं, दो बार सर्वो चलेगी ऊपर और नीचे, ताकि टेस्ट करने के लिए कि पेन ऊपर और नीचे सही से हो रहा है, वो आपको चेक करना पड़ेगा कि सही से हो रहा है कि नहीं, आपको अपने हिसाब से सेट करना पड़ेगा पेन अप एंड पेन डाउन पोजिशन। ओके सो रिस्पेक्ट टू अदर, लोड कन्फिग तो कुछ नहीं है। मोटर एक्स मैक्स स्पीड मेरे केस में 500 था, 500 आप भी लो तो चलेगा। ओके सो मोटर एक्सलेशन मैंने 4000 लिया। 4000 ये मेनली स्पीड पे डिपेंड करता है, अगर आपका मान लो 2000 स्पीड है तो 2000 स्पीड पे ये ज़्यादा तो नहीं चलेगा, मतलब हल्के हल्के चलेगा। एंड इफ़ यू आर यूजिंग 4000 तो औरते चलेगा, 8000 तो औरते, बाकी ऐसे बढ़ाते होगे तो औरते चलेगा, लेकिन आपकी क्लियरिटी ख़त्म होती रहेगी, क्लियर नहीं आएगा स्केच जो भी बनेगा। ठीक है, तो मैं प्रेफर करूँगा 4000 या मेनली 2000 पे ही आप वर्क करें। एंड अगर इफ़ यू आर यूजिंग दिस टाइप ऑफ स्टेपर मोटर्स, ये मुझे सही पड़ी थी, 130 रुपए की पड़ गई थी मार्केट में। ठीक है, सेंड स्पीड तो वो अपलोड मशीन स्पेक्स के साथ चलेगी, स्पीड अगर आप चेंज करते हैं तो। ठीक है, एक्टिवेट बटन ये सब कुछ नहीं, यहाँ से आप सीरियल पोर्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे ही आपको सबसे पहले पोलोग्राफ सर्वर वाला कोड आर्डिनो में अपलोड करना पड़ेगा, उसके बाद आर्डिनो आपका एक डेटा सेंड करेगा रेडी नाम से, वो ट्रांसमीटर करता रहेगा, सीरियल पोर्ट आपका शो होगा रेडी नाम से शो होता रहेगा, तो आप सीरियल पोर्ट पे जाके नो सीरियल कनेक्शन से कॉम 5 पे सेलेक्ट कर लेंगे। ओके
सो आपका यहाँ पे रेड से ग्रीन हो जाएगा। ओके ठीक है, यहाँ पे लिखा आएगा पोलोग्राफ रेडी। अगर आपका यहाँ पे कनेक्ट होने में दिक्कत आ रहा है, क्योंकि मेरा शुरुआत में ये आया था, मेरे लिए बहुत दिक्कत आई थी इसे कनेक्ट होने में, तो मैंने क्या किया था कि सीरियल पोर्ट पे पहले क्लिक किया। ओके सो कनेक्ट नहीं हुआ था, यहाँ से कनेक्ट कर दी, ठीक है यहाँ पे नहीं हुआ था। तो सबसे पहले मैंने नो सीरियल कनेक्शन पे क्लिक किया, उसके बाद फिर मैंने कॉम 5 पे क्लिक किया, तब जाके वो कनेक्ट हो गया था। ये देखिए हो गया कनेक्ट। ओके सो यही था मेरे लिए। एंड हाँ, ये है कमांड क्यू। कमांड क्यू मतलब कमांड आपके अभी इससे लोड हो गई है, यहाँ पे ये कमांड्स लोड हो गई हैं, लेकिन अभी आर्डिनो को सेंड नहीं की गई हैं। आर्डिनो को ये तभी जाएंगी जब आप यहाँ पे इसे क्लिक करके इसे ग्रीन कर देंगे। जैसे ही आप ग्रीन कर देंगे तो ये सारी कमांड आर्डिनो में ट्रांसमिट हो जाएंगी, एंड फिर बाकी इसी हिसाब से। ड्राइंग करने से पहले आपको ये सबसे पहले ऑन करना होगा, ताकि आपकी हर एक कमांड ट्रांसमिट होती रहे आर्डिनो में। ओके सो इसके बाद स्टार्ट करते हैं इनपुट पे। एंड हाँ, एक चीज़ बताना भूल गया, मैंने सर्वो कनेक्ट की है इस वाले पोर्ट पे, ये वाला सर्वो 2 पे, हाँ मोटर शील्ड पे, ठीक है। सो यू कैन यूज सेकेंड वन। सो स्टार्ट करते हैं इनपुट पे। इनपुट पे गए, इनपुट पे यू विल शो स्क्रीन लाइक दिस। ये वही है सेव का ऑप्शन, सेव एज, आप अपना ये सेटअप सेव करना चाहते हैं। ओके सेट होम का मतलब है कि आपका जो अभी गोंडोला है वो आपने होम पॉइंट पे कर रखा है। आपका ये जो पॉइंट है, ये पिंक कलर का पॉइंट है, ये शो करता है होम पॉइंट। अगर आप इसे सेट होम कर देंगे तो ये होम पे आ जाएगा, और अगर आपका यहाँ पे कमांड ऑन है तो, ठीक है। इसका मतलब आर्डिनो को मिल गया, अभी थोड़ा बिजी दिखा रहा है वो कुछ प्रॉब्लम की वजह से, लेकिन मैं एक बार दोबारा से स्टार्ट करता हूँ। सीरियल पोर्ट कॉम 5। ओके सो इट्स रेडी। सो जैसे मैं करता हूँ सेट होम, तो ये पिंक पॉइंट आ जाएगा डायरेक्ट होम पॉइंट पे। इसका मतलब आपका गोंडोला अभी होम पॉइंट पे है और ड्राइंग करने के लिए रेडी है, ठीक है। सेट पेन पोजीशन, सेट पेन पोजीशन पे क्लिक करके, वो मैं बाद में बताऊँगा, अभी इतनी ज़रूरत नहीं है उसकी, ठीक है। मूव पेन टू पेन, मूव डायरेक्ट, कुछ नहीं। रिटर्न टू होम, ये ड्राइंग ख़त्म होने के बाद काम में आता है, सो वो मैं उसके बाद बताऊँ। पेन लिफ्ट मतलब अगर आपको मैनुअली पेन लिफ्ट करना है, पेन सरफेस से हटाना है, तो आप पेन लिफ्ट पे क्लिक करेंगे। पेन ड्रॉप, अगर आपको पेन डाउन करना है सरफेस पे, तो आप यहाँ पे क्लिक करके पेन डाउन कर दें। सेलेक्ट एरिया मतलब आप यहाँ पे एरिया सेलेक्ट करेंगे कि आपको कितने से कितने पार्ट पे ड्राइंग चाहिए। लाइक मुझे इतने पार्ट पे चाहिए, तो मैं यहाँ से लेके इतने पे एरिया बना दूंगा और यहाँ पे क्लिक कर दूंगा सेलेक्ट फ्रेम टू फोकस, सेलेक्ट फ्रेम टू एरिया, तो ये फ्रेम मेरा सेलेक्ट हो जाएगा और यहीं पे इतने पे ड्राइंग होगी। लोड इमेज फाइल, ये कुछ नहीं है। ब्राइट पैनल, डार्क पैनल, ये पिक्सल, ये सब कुछ नहीं। क्लियर वेक्टर, रेंडर वेक्टर, ओके हाँ। सो मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर दे रहा हूँ ताकि आपके देखने में सही रहे। हाँ तो ये मैंने अभी वेक्टर ये ले रखा है, कैन सी जेट, ठीक है। अगर आपको कोई और सा वेक्टर चूज़ करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ पे जाके क्लियर वेक्टर, ठीक है। तो आपका यहाँ से क्लियर वेक्टर हो जाएगा, और लोड वेक्टर, लोड वेक्टर में आपकी विंडो खुलेगी। आप कोई सा भी नेट से .svg नाम का इसका वो एक्सटेंशन होता है, वो आप डाउनलोड करके कोई सा भी, लाइक मैं जिस पीसी पे जाऊँगा और डाउनलोड्स में जी कोड्स कहाँ पहुँच गया, ठीक है। सो ये कई सारे हैं, मैं अपना दिखाता हूँ, जैसे लोगो मेरा है श्रेयस सिंह नाम से। ओके सो ये मेरा लोगो आगे आप देख सकते हैं, ये थोड़ा आधा सा आ रहा है, ये क्योंकि इस वजह से मैंने एरिया थोड़ा कम सेलेक्ट कर रखा है। ये मैं सेलेक्ट एरिया करके थोड़ा एरिया बढ़ा दूंगा, इतना कर दूंगा, और सेलेक्ट फ्रेम टू एरिया, क्लिक नहीं हुआ क्या, ठीक है। तो ये मेरा लोगो पूरा आ गया, मतलब इतने में ड्राइंग होगी, इतने पार्ट में,
पेज के इतने से पार्ट में, ठीक है। एंड अगर आपको मूव करना है वेक्टर, तो आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा मूव वेक्टर में। मूव वेक्टर में क्लिक करके अगर आपको वेक्टर यहाँ पे लाना है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लाना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। ओके सो हाँ ठीक है, अब हो गया रेडी, आपका होम पॉइंट पे सेट है, ठीक है। यहाँ से हमने डेटा भेजा होम पॉइंट पे, ठीक है। सेटअप पे आपने अपलोड मशीन स्पेक्स कर दिया और अपलोड लिफ्ट रेंज कर दिया और टेस्ट लिफ्ट रेंज कर दिया, ठीक है। टेस्ट लिफ्ट रेंज करते ही देखिए मैं दिखाता हूँ जल्दी फटाक से। जैसे मैंने टेस्ट लिफ्ट रेंज किया, सर्वो चलती है, सर्वो टेस्ट करती है कि वो ठीक प्रॉपरली वर्क कर रही है कि नहीं, ठीक है। ये तीनों चीज़ें करने के बाद इनपुट पे जाके मूव वेक्टर सेट आके सेलेक्ट एरिया पे आके ड्रॉ वेक्टर, मेरा वो कहाँ गया, वेक्टर ले आता हूँ मैं अपना यहाँ पे। जैसे ही आप ये कर देंगे उसके बाद आपको जैसे ही आप करेंगे ड्रॉ वेक्टर, तो ये अपना जी कोड बना लेगा और जी कोड आर्डिनो को सेंड करता रहेगा, उस हिसाब से आपकी मोटर वगैरह चलेंगी और आपकी ड्राइंग बनना स्टार्ट हो जाएगी। ये डिपेंड करता है मेनली आपकी ड्राइंग पे कि आपकी ड्राइंग है कितनी बड़ी और क्या क्या कितने कॉम्प्लिकेटेड है, तो उस हिसाब से कितना टाइम लगेगा वो डिपेंड करता है इस पर, ठीक है। सो ये जी कोड ऐसे करके सेंड करता जाएगा इस पर, और जब भी आपको जी कोड पूरा हो जाए तो आप इस कमांड लाइन को क्लिक करके स्टॉप कर सकते हैं, ठीक है। और हाँ, जब ड्राइंग कंप्लीट होने के बाद जो गोंडोला है वो इस पॉइंट पे तो रहेगा नहीं, वो चेंज हो जाएगा अलग अलग पॉइंट पे, ठीक है, लाइक नीचे रहेगा। तो नीचे रह जाने के बाद पहले मैं क्लियर क्यू कर देता हूँ, क्लियर क्यू करने सारे जी कोड हट जाएंगे, सारे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। एंड मैं कहूँगा रिटर्न टू होम, रिटर्न टू होम क्लिक करते ही जो मेरा गोंडोला है वो वापस मोटर से कनेक्ट होके, मोटर से धागा खींच के वो सीधा अपने होम पॉइंट पे डायरेक्टली आ जाएगा रिटर्न टू होम करके। एंड अगर आपका नहीं भी आया तो आपको क्या करना है, सेट पेन पोजीशन करके यहाँ पे मान लिया आपने पॉइंट बना दिया यहाँ पे, ठीक है, इस साइड, और आपने कर दिया रिटर्न टू होम, तो जो पॉइंट है वो पॉइंट खिसक के इधर को आ जाएगा। मतलब आपके मोटर इस तरीके से वर्क करेंगी कि आपका जो पेन है वो पेन थोड़ा सा खिसक के इधर को आ जाए, तो आप मैनुअली भी सेट कर सकते हैं उस हिसाब से, ठीक है। और मैं प्रेफर करूँगा कि ड्राइंग बनाने से पहले सबसे पहले होम पॉइंट पे सेट करें पेन, ठीक है। होम पॉइंट पे सेट करने के बाद अपलोड मशीन स्पेक्स और अपलोड लिफ्ट रेंज, टेस्ट लिफ्ट रेंज, और उसके बाद फिर इनपुट पे आके सेट होम फिर से, ठीक है। और सेट होम होने के जाने के बाद कमांड लाइन वो कर देंगे ग्रीन ताकि आपकी कमांड डायरेक्ट आर्डिनो में जा सके, और फिर यहाँ पे जाके ड्रॉ वेक्टर्स, ड्रॉ वेक्टर करके आपका ड्राइंग स्टार्ट हो जाएगी। एंड हाँ, इफ़ यू वांट टू इंक्रीज द साइज ऑफ दिस एसवीजी डॉक्यूमेंट, मैंने एसवीजी बना रखा है, यू कैन कन्वर्ट फ्रॉम एनी वेबसाइट पीएनजी टू एसवीजी, कई सारी वेबसाइट आती हैं तो आप उससे यूज़ कर सकते हैं। एंड हाँ, अगर आपको रिसाइज करना है इसे, मतलब इसका साइज़ बढ़ाना है या कम करना है, तो यू कैन चूज़ द रिसाइज टूल, रिसाइज से इससे बड़ा हो जाएगा, इससे छोटा हो जाएगा ऊपर करने से। हाँ, इस पर क्लिक करके आपको नीचे ड्रैग करेंगे तो बढ़ेगा, ऊपर करेंगे तो छोटा होगा, ठीक है। यहाँ से आप सेट कर सकते हैं आपकी जितनी प्रॉपर्टीज हैं वो, ये सब। सो मैं आपको टाइम लेप्स दिखाता हूँ भाई जो मैंने ड्राइंग बनाई है। सो लेट्स सी दिस। अगर आपको कोई सी भी प्रॉब्लम आ रही हो तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं बता दूंगा कैसे सॉल्व करनी है या क्या चीज़ लेनी है, उस हिसाब से हम सेट कर लेंगे कैसे वो करेक्ट हो जाएगी एरर, ठीक है। एंड इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। काफ़ी टाइम लगा इसे बनाने में, करीब
8-16 दिन जितने लास्ट टाइम मैंने कौन सी वीडियो डाली थी, जोन सी डाली थी, उसके बाद से मैंने बनाना चालू कर दिया था, लेकिन प्रिसाइजली नहीं आएगा। इसलिए मैं सोच रहा था कि जब तक बढ़िया नहीं हो जाएगा तब तक वीडियो नहीं बनाऊंगा। तो लेट मी शो यू सम ऑफ माय एग्जांपल्स। ये देखने में तो अजीब लग रहा है पर ये 2 बजे की मेहनत है। 2 बजे तक मैं बैठ गया था, 8 बजे से सुबह से चलाना स्टार्ट कर दिया था, फिर भी दोपहर में छोड़ के रात को चालू किया 8 बजे। रात में जाके मैंने बटरफ्लाई बनाने की कोशिश की थी, लेकिन बटरफ्लाई सारी अजीब आ रही, कुछ का ये एरर आ रहा था, कुछ का ये ऊपर नीचे। बहुत सारी बटरफ्लाई बनाने के बाद ये कभी यहाँ पे बनना था, कभी मोटर की स्पीड अलग, कभी सब कुछ। मैंने ट्राई करके हर एक बार बटरफ्लाई बनाई, ब्लू बटरफ्लाई, इसीलिए बटरफ्लाई बनाई। ये बनाने की कोशिश की थी गणेश जी मैंने। ओके सो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे डिज़ाइन चेंज हुए ये, ठीक है। ये पहले कुछ दिनों में रात में, ओके उसके बाद जो बनी बटरफ्लाई, उसके बाद बनी ये वाली। ये वाली काफ़ी सही बन गई, पता नहीं कैसे, आई डोंट नो, शायद मैंने होम पॉइंट, पहले मुझे पता नहीं था होम पॉइंट का क्या चक्कर है, तो मैंने होम पॉइंट उल्टे सीधे लेके बनाता था, तो मैंने कुछ ले लिया होगा ऐसे ही अप्रॉक्सीमेट, तो इस टाइप से अच्छी सी बन गई। फिर मैंने ये बनाया तो ये थोड़ा इसकी विड्थ कम हो गई। कुछ बटरफ्लाई बनाई वो अच्छी बनी, एम्बुलेंस बनाई वो अच्छी बनी, और मार्टिन गैरिक्स भाई साहब ये भी सही बन गया, मार्टिन गैरिक्स का लोगो सा। एंड उसके बाद ये भी कुछ टेस्ट हैं, पुरानी यादें, यही बातें तो बाद में याद आएंगी। ओके उसके बाद और कुछ डिज़ाइन, बुगाटी चिरोन, चिरोन बनाई। एंड फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा सही चलने लगा, तो मैंने एरोप्लेन बनाया, AMD रेडियोन का लोगो, AMD। ओके एंड उसके बाद फिर कुछ ट्राई किया, टेस्ला का लोगो बेकार बना, फिर भी बेकार बेकार, पीछे तो कुछ बनाया नहीं। और दिखाता हूँ, उसके बाद ये बाइक बनाई थी, बाइक भी नहीं दिखा सकता, ईमेल, बाइक सही बनी थोड़ी। और ये था जेट, जेट में इसमें वो पेन और अप, पेन अप और पेन डाउन की पोजीशन गलत हो गई थी, इस वजह से ये था सही सा बना है। क्लियरिटी तो बहुत सब इतनी धांसू आ रही, एक एक चीज़ क्लियर बना रही बाइक का, ये इंजन के सारे पार्ट्स तक। ये मैंने हाफ पे रोक दिया था, आधे पे। ओके सो लेट मी शो यू समथिंग एल्स। हाँ मैंने कुछ टेस्ट किए थे कि जो यहाँ पे है सेटअप में, सेटअप में मोटर एक्सेलरेशन मैंने चेक किया था, ये तो मैंने साइकिल बनाई, मोटर एक्सेलरेशन मैंने चेक किया था 2000 पे ये ऐसा दे रहा है प्रिंट क्वालिटी, ड्राइंग क्वालिटी, ठीक है। 4000 पे ये बनाया है इसने 25 मिनट में, ये बनाया इसमें 20-21 मिनट में, लेकिन इसमें थोड़ा सा जल्दी जल्दी बनाया तो थोड़ी पेन की वो डार्कनेस कम आई है। और ये बनाया 8000 मोटर एक्सेलरेशन पे, तो ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा नहीं है मेरे हिसाब से, 2000 और 4000 बेस्ट हैं। ये कुछ टेस्ट थे मेरे, एंड ये तो भाई ने बनाया। एंड फिर थोड़ी थोड़ी धीमे धीमे ड्राइंग बढ़ती गई, फिर ये बनाया, ये तो मैंने वीडियो में डाल दिया शुरुआत में, देख लेना इसका टाइम लैप्स, ठीक है। फिर उसके बाद बनाया भाई साहब ये, इसे बनाने में 3 घंटे लगे थे, रात 2 बजे इसका वो ड्राइंग ख़त्म हुई, लेकिन उस हिसाब से इसने एक एक चीज़ क्वालिटी दी है, सही बनाया एकदम। ओके सो ये तो मैंने ऐसे ही बनाए थे, इसके टाइम लैप्स नहीं बनाए, टाइम लैप्स मैंने कुछ ही चीज़ों के बनाए, लाइक एक तो वो स्पेस शटल, और एक, और अब एक चीज़ दिखाता हूँ कर रही, सत्यमेव जयते, एकदम क्लियर होना है भाई साहब पूरा एक एक चीज। सो इफ यू लाइक द ड्राइंग प्लीज सब्सक्राइब, अगर इस ड्राइंग में गलती है सब्सक्राइब कर दो, नहीं है तब भी सब्सक्राइब कर दो। ओके सो क्लियरिटी आप देख ही सकते हो यार, कितनी गजब आ रही है, देखते हो यार भाई, थोड़े थोड़े पेन के निशान आए क्योंकि वो पेन अप और पेन डाउन पोजीशन में थोड़ा पेन हिल जाता है उस वजह से,
और गोंडोला बनाने के लिए मैंने यूज़ किया है एक ऐसी सिंपल सा मॉर्टिन का कॉइल का, वो अंदर निकला था तो मैंने उसमें पेन फंसा दिया और ये दो डंडे लगा दिए और धागा इनसे लपेट के जा रहा है इसमें इसमें और इसमें, धागा ऐसे लपेटा हुआ है देख लो, ठीक है। और सर्वो और थोड़ा वेट डाल रखा है ताकि पेन हिले ना ज़्यादा, बहुत हिले ना, एक्यूरेसी आए, तो एक्यूरेसी ये काफ़ी अच्छी दे रहा है, लेकिन प्रिंट टाइम भी सही है, एक दो घंटे है अगर आप कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं बना रहे हो। अगर आप बड़ी चीज़ बना रहे हो तो मैं प्रेफर करूँगा बेल्ट, जो इस टाइप की बेल्ट होती है मैं ये प्रेफर करूँगा अगर आप एकदम ज़्यादा प्रिसाइज बना रहे हो और थोड़ा बड़े साइज के लिए बना रहे हो। ये तो मैंने काम चला वैसे बना दिया, ठीक है, इस बेल्ट से थोड़ा अच्छा बनेगा 477। अरे भाई सौ, ठीक है, अगर आप बनाना चाहते हैं थोड़े बड़े में लाइक दीवार वगैरह इस टाइप में तो यू कैन ट्राई द बेल्ट, और इसमें आपको प्रिसाइज एकदम मिलेगा, एक एक छोटी सी छोटी चीज़ और सब कुछ क्लियर। ओके सो इट्स माई ड्राइंग तो पसंद आई, लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर देना भाई साहब, लाइक और शेयर फोड़ दो, दबा के लाइक शेयर ठोक दो, तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। सी यू सून।